بالله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم وقال تعالى في مقام آخر إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من بنى بيتا لله بنى الله له بيتا في الجنة أو كما قال عليه الصلاة والسلام محترم بزرگوں اور دوستو اللہ رب العزت کا کرم اور احسان ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہماری زندگی میں ایک بار اور یہ عظمت والا برکت والا مہینہ عطا فرمایا. رمضان کا مہینہ سال کے 12 مہینوں میں سب سے اہم اور سب سے عظیم ہے. اس کو تمام مہینوں کا سردار کہا جاتا ہے. اس مہینے کی خصوصیات اور اس کی عظمتیں مختلف اوقات میں آپ حضرات کے سامنے آتی رہی ہوں گی. قرآن کریم کے اندر بھی اس مہینے کی عظمت بیان کی گئی اور آقا نامدار سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات میں بھی بہت زیادہ اس مہینے کی عظمتیں ملتی ہیں. اس مہینے کی تمام عظمتوں کو الگ رکھ کر اگر ہم دیکھیں تو ایک عظمت جو سب سے ممتاز کرنے والی ہے اس مہینے کو وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے انسانوں کی ہدایت کے لیے جو چار مشہور کتابیں تورات، زبور، انجیل اور قرآن کریم نازل فرمائی ہیں وہ چاروں کتابیں اسی مہینے کے اندر نازل فرمائی. چاروں کتابوں کا اس مہینے کے اندر آنا یہ خود اس بات کو ثابت کرتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں یہ مہینہ کس قدر مقدس ہے، کس قدر عظمت والا ہے. اس مہینے کو شہر اللہ کہا جاتا ہے، اللہ کا مہینہ. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شعبان شہری و رمضان شہر اللہ، شعبان میرا مہینہ ہے اور رمضان اللہ تبارک و تعالی کا مہینہ ہے. ویسے تو قرآن کریم کا نزول حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر تقریباً 23 سال کی مدت میں ہوا ہے، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کرنے سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے لوح محفوظ سے اس قرآن کو اس آسمان دنیا کے اوپر رمضان کے مہینے میں نازل فرمایا تھا. اللہ تعالی نے 7 آسمان پیدا فرمائے ہیں، ایک کے اوپر ایک، اور ہر آسمان کے درمیان اتنا فاصلہ جیسے اس زمین سے اس آسمان تک کا فاصلہ. جو یہ آسمان نیلا سامنے نظر آتا ہے یہ سب سے نیچے والا آسمان ہے، اس سے اوپر پھر ایک اور آسمان ہے، پھر تیسرا آسمان ہے، چوتھا آسمان ہے، 5واں آسمان ہے، چھٹا ہے، 7واں ہے، پھر اس سے بھی بہت اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں ایک بہت بڑا رجسٹر ہے. جب سے یہ دنیا بنی ہے اور جب تک یہ دنیا قائم رہے گی
उस वक्त तक इस दुनिया के अंदर कितनी मखलूकात आई है या आएगी, उनके हालात कैसे होंगे, उनके आमाल कैसे होंगे, उनके अखलाक कैसे होंगे, उनके किरदार कैसे होंगे, उनके साथ मामलात क्या होंगे, उनको कितनी नेमतें मिलेंगी, वो सारी तफसीलात अल्लाह तबारक व तआला ने उस लोहे महफूज के अंदर दर्ज कर रखी है, लिख रखी है। उसी लोहे महफूज के अंदर ये कुरान करीम भी दर्ज था। अल्लाह ताला ने रमजान की एक मुकद्दस रात में जिसको लैलतुल कद्र कहा गया, इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल कद्र, हमने इसको नाज़िल किया लैलतुल कद्र में। वमा अदराका मा लैलतुल कद्र, आपको क्या मालूम क्या लैलतुल कद्र क्या चीज है, यानी लैलतुल कद्र ऐसी अजीम रात है कि उस अजीम रात की अहमियत और अजमियत अजमत को कोई पहचान ही नहीं सकता है, उसको कोई बयान ही नहीं कर सकता है। ये सवाल जो कायम किया गया वो ये बताने के लिए कि यह रात बहुत अजीम है, इस रात में इबादत करने का बहुत अजीम सवाब मिलता है। अल्लाह ताला एक मिसाल के तौर पर बता रहे हैं, लैलतुल कद्र खैरु मिन अल्फ शहर, कि लैलतुल कद्र जो है 1000 महीनों से बहुत बेहतर है। सिर्फ बेहतर नहीं है, लफ्ज खैर अरबी जबान में जब इस्तेमाल किया जाता है तो बहुत ज्यादा तादाद के लिए इस्तेमाल किया जाता है, यानी इस रात में इबादत करना 1000 महीनों से बहुत ज्यादा महीनों तक इबादत करने के बराबर सवाब देने का सबब बनता है। हजरत उलमा फरमाते हैं कि ये लफ्ज खैर इस्तेमाल करके अल्लाह तबारक व तआला ये बताना चाहते हैं कि इस रात में इबादत करने का इतना सवाब मिलता है कि इंसान का हिसाब लगाने का कैलकुलेशन का जितना जरिया हो सकता है उनके कैलकुलेशन में जितनी गिनती आ सकती है, उनके हिसाब में जितनी गिनती आ सकती है वो खत्म हो जाएगी, लेकिन इस रात की खैरियत खत्म नहीं होगी, इस रात में मिलने वाले सवाब की खैरियत खत्म नहीं होगी, अजमत खत्म नहीं होगी। हम आपको उसे कह देते हैं कि लैलतुल कद्र में इबादत करने का सवाब 1000 महीनों तक इबादत करने के बराबर है, यह गलत है। 1000 महीने के बराबर नहीं, 1000 महीनों से बहुत बेहतर है। कितना बेहतर है वो अल्लाह ताला जानते हैं। तो उस अजमत वाली रात में अल्लाह तबारक व तआला ने इस कुरान करीम को लौहे महफूज से इस आसमान दुनिया पर नाजिल फरमाया था, और वो तारीख थी 24 रमजान मुबारक है। लैलतुल कद्र जो है वो मुबारक घड़ी जो है वो हमेशा एक रात में नहीं आती है, उलमा फरमाते हैं वो घूमती रहती है, कभी पहली ताकरात में होती है, कभी दूसरी में होती है, कभी तीसरी में होती है, कभी चौथी में होती है, कभी पांचवी में होती है। जिस साल कुरान करीम का नुज़ूल हुआ उस साल वो मुबारक घड़ी 24 रमजान को थी, और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस रात की अहमियत बतलाई तो इस रात की तलाश में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमजान के पहले अशरे का भी इंतकाम फरमाया था, फिर दूसरे अशरे का इंतकाम फरमाया, फिर दूसरा अशरा मुकम्मल होने पर आपने अपने खेमे से सरे मुबारक बाहर निकालकर फरमाया था कि मैंने शबे कदर की तलाश में यह इंतकाम किया था, लेकिन मुझे वो शबे कदर इन 20 दिनों के अंदर नहीं मिली, मुझे बताने वाले ने बताया यानी फरिश्ते ने कि वो रमजान के आखिरी अशरे में होती है, लिहाजा जो हजरात मेरे साथ एतकाफ में हैं वो अपने एतकाफ को बढ़ा दें, अखीर तक इस एतकाफ को जारी रखना है। और भी फरमाया कि इस मुबारक घड़ी को रमजान की आखिरी ताक रातों में तलाश किया जाए। तो ये ऐसा अजमत वाला महीना कि जिसके लिए अल्लाह तबारक व तआला ने आसमानी किताबों के नुज़ूल का इंतखाब फरमाया, और जिसमें ऐसी अजीम रात इस्तेमाल ऐसी अजीम रात रखी है,
और न जाने कितने इस रात की आजमतों के सिलसिले में अहादीस में तफसीलात मिलती हैं। बहुत लंबी महफिल चाहिए उसको बयान करने के लिए। और एक बात और, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में एक सहाबी का इंतकाल इस हाल में हुआ कि उन्होंने अल्लाह की राह में दुश्मनों से लड़ाई करते करते अपनी जान दे दिया, और दूसरे सहाबी का इंतकाल उनसे एक साल के बाद हुआ अपने घर में अपने बिस्तर पर लेटकर। तो किसी सहाबी को ख्वाब में इन दोनों की जियारत हुई, तो उन्होंने देखा कि जो सहाबी बाद में इस दुनिया से अपनी तबीयी मौत दुनिया से रुखसत हुए थे वो पहले जन्नत में गए हैं, और जिन सहाबी ने अपनी जान अल्लाह की राह में कुर्बान की थी वो बाद में जन्नत में गए। हालांकि होना ही चाहिए था कि जिसने अपनी जान अल्लाह की राह में कुर्बान कर दी वो पहले जन्नत में जाए। कुरान और हदीस उसकी अजमत को बयान कर रहे हैं, लेकिन मामला उल्टा है कि जो शहीद है वो बाद में जन्नत में जा रहा है, और जो तबीयत मौत दुनिया से रुखसत हो रहा है वो पहले जन्नत में जा रहा है। वो सहाबी रसूल हुजूर की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज किया कि या रसूल अल्लाह मैंने अजीब ख्वाब देखा है, मेरे समझ में नहीं आ रहा कैसा क्यों है। आपने फरमाया इसमें हैरत की क्या बात है। जिस आदमी का इंतकाल एक साल के बाद हुआ उसको पहले के मुकाबले में एक रमजान ज्यादा मिला ना। पहले आदमी की जिंदगी में अगर दो रमजान आए थे, इसकी जिंदगी में तीन रमजान आ गए, तो उस रमजान की जो इबादत थी वो इबादत की वजह से उसका मुकाम ऊंचा हो गया। ऐसा अस्मत वाला महीना अल्लाह ने हमें दिया है। न जाने कितने लोग हैं जो 1900 साल हमारे साथ थे आज नहीं है, आज वो अल्लाह को प्यारे हो चुके हैं। इसलिए इस महीने की हमें कदर करनी चाहिए। साल के 11 महीने हमारे अल्लाह से ताल्लुक में जरा कमजोर रहते हैं, अल्लाह से हमारा ताल्लुक कमजोर रहता है। न जाने उम्मत मुस्लिमा का कितना बड़ा तबका है जो साल भर अल्लाह से ताल्लुक बिल्कुल खत्म करके रखता है, नमाजों का एहतमाम नहीं होता, कुरान करीम का एहतमाम नहीं होता, दूसरे अस्कार नहीं होते हैं। तो अल्लाह तबारक व तआला हमें यह चाहते हैं कि आप अल्लाह के साथ अपना ताल्लुक मजबूत करें। उस ताल्लुक को मजबूत करने के लिए अल्लाह ताला ये महीना हमें इनायत फरमाते हैं, और इस महीने में अल्लाह तबारक व तआला की तरफ जब हम मुतवज्जे होते हैं तो अल्लाह ताला की तरफ से हम पर इनामात की भी बारिशें होती हैं। इंसानों में तीन तरीके के लोग हैं, एक वो कि जिनकी जिंदगी में गुनाह ज्यादा है नेकियां बहुत कम है, एक वो है कि जिनकी जिंदगी में गुनाह और नेकी बराबर बराबर है, गुनाह भी करते हैं नेकियां भी करते हैं, और एक वो है कि जिनकी जिंदगी में नेकियां बहुत ज्यादा है गुनाह कम है। जिनके गुनाह ज्यादा है उनको कुरान कहता है फमिनहुम ज़ालिमुन लिनफ्सिही, उनमें से कुछ तो अपने ऊपर जुल्म करने वाले अपने नुकसान करने वाले हैं। जो दरमियानी दर्जे के लोग हैं 50-50 मामले वाले हैं उनके बारे में कहते हैं फमिनहुम मुख्तसिब, कुछ बीच की राह पर है, और जो नेकियां करने वाले हैं उनके बारे में कुरान कहता है फमिनहुम साबिकुन बिलखैरात बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से अल्लाह की मशीयत से इरादे से बहुत से लोग नेकियों में बहुत आगे बढ़ने वाले हैं। तो इन तीन तबकात के एतबार से अल्लाह तबारक व तआला ने इस रमजान को भी तीन हिस्सों में तकसीम कर दिया। पहला इस अशरा जो है पहले 10 दिन रहमत के हैं, दूसरे 10 दिन मगफिरत के हैं, और तीसरे 10 दिन जहन्नम से आजादी के हैं। जो नेक लोग हैं साल भर भी नेकियों में लगे रहते हैं गुनाहों से बचते रहते हैं, उनके लिए तो रमजान शुरू होते ही अल्लाह की रहमतों की बारिशें शुरू हो जाती है।
इसलिए गुनाह तो उनके अमल नामे के अंदर है ही नहीं, या है तो थोड़े से है, और वो थोड़े गुनाह नेकियों की वजह से खत्म हो जाते हैं। तो रमजान शुरू होते ही अल्लाह की तरफ से रहमतों का नुज़ूल पर शुरू हो जाता है। दूसरा तबका उन लोगों का है जो 50-50 वाले हैं, जब वो एक अशरे तक अल्लाह की इबादतें करते हैं, रोजे रखते हैं, तरावी पढ़ते हैं, कुरान करीम की तिलावत करते हैं, अल्लाह का जिक्र करते हैं, तो अल्लाह की तरफ से माफी उनकी तरफ मुतवज्जे होती है, मगफिरत मुतवज्जे होती है, दूसरे अशरे में उनकी मगफिरत की जाती है। और तीसरा तबका जो बहुत ज्यादा गुनाहगार है, जब वो 20 रोज तक मुसलसल अल्लाह की इबादत करता है, तब अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से उसके लिए जहन्नम से आजादी का परवाना मिलता है, दोजख से आजादी का परवाना मिलता है। इसको हम ऐसे समझ सकते हैं कि हम अभी कपड़े पहनकर निकले घर से बाहर, थोड़ी देर के बाद हमने ये कपड़े उतार दिए, लेकिन गर्मी की वजह से जो पसीना आया उससे कपड़ों के अंदर पसीने की बू पैदा हो गई, और उस बू को खत्म करने के लिए हम इतना करते हैं कि इस कपड़े को पानी के अंदर भिगो करके निकाल कर सुखा देते हैं, बदबू खत्म हो जाती है, कपड़ा साफ हो जाता है। दूसरी शक्ल यह है कि हमने थोड़ी देर कपड़ा पहने रखा, कोई एक आध दाग धब्बा आया, अब वो पानी में भिगोने से नहीं बल्कि हल्का सा कोई डिटर्जेंट पाउडर हो या साबुन हो वो लगा करके उसको हल्के से मलेंगे तो साफ हो जाएगा, खाली पानी से साफ नहीं होगा। और एक वो है कि जिसके कपड़ों पर धब्बे बहुत ज्यादा हैं, कोई कारपेंटर है, अब उसके कपड़े तो धब्बों से भरे हुए होते हैं, उसके उसको अपने कपड़े अगर साफ करने हैं तो धब्बों को साफ करने के लिए उसको तरह तरह के केमिकल लगा करके खूब मलना पड़ेगा, लगाना पड़ेगा, तब जा करके उसके कपड़े साफ हो सकते हैं। तो नेक आदमी जो है अव्वल से ही उसको रहमतों की चादर में ढांप लिया जाता है, जो दरमियानी है उस पर दरमियान का असरा जो है मगफिरत का जरिया बनता है, और जो आदमी बहुत ज्यादा गुनाहगार है उसके लिए आखिरी असरा जो है वो माफी का और जहन्नम से आजादी का जरिया बनता है। अल्लाह ने हमें मौका दिया तो हमसे जो साल भर में गुनाह हुए हैं अल्लाह की बारगाह में हम सच्चे दिल से तौबा करें, तुबू इलल्लाह तौबा नसूहा, ए ईमान वालों अल्लाह की बारगाह में पक्की सच्ची तौबा कर लो। तौबा का मतलब यह नहीं कि जबान से अल्लाह तौबा कह दिया जाए, बल्कि तौबा के उलमा ने 3 दर्जे लिखे हैं। पहला दर्जा यह है कि जो नेक काम नहीं कर रहा था उसको फौरन करना शुरू कर दे, नमाज नहीं पढ़ता था फौरन नमाज पढ़ना शुरू कर दे, रोजा नहीं रखता था फौरन रोजा रखना शुरू कर दे, अल्लाह के दिए हुए माल में से खर्च नहीं करता था, उस पर अजरा बनकर बैठा हुआ था, अल्लाह की राह में फौरन माल खर्च करना शुरू कर दे, एक दर्जा तो ये होता है। यह कोई गुनाह कर रहा था, चोरी किया करता था फौरन बंद कर दे, शराब पिया करता था बंद कर दे, सूद लिया करता था बंद कर दे, जिना करता था बंद कर दे। दूसरा दर्जा यह है कि अब तक हमने नमाज नहीं पढ़ी, इस पर शर्मिंदगी और अफसोस का इजहार करें, अल्लाह से माफी मांगे, अल्लाह मुझसे बड़ी गलती हो गई कि मैंने अब तक नमाजें नहीं पढ़ी, उन नमाजों को कजा करने की कोशिश करें, रोजा नहीं रखता था उस पर माफी मांगे, अल्लाह के सामने रोए गिड़गिड़ाए आजी का इजहार करे, ये कोई गुनाह करता था तो अल्लाह से माफी मांगे, या अल्लाह मुझसे बड़ी गलती हुई है, मैं अब तक तेरी नाफरमानी करता रहा हूं, मुझे माफ कर दीजिए, मैं इस पर शर्मिंदा हूं। और तीसरा दर्जा यह है कि आइंदा उसने काम को पाबंदी से करने का पुख्ता इरादा करे,
जब आइंदा कभी नमाज नहीं छोड़ूंगा, आइंदा कभी रोजा नहीं छोड़ूंगा, आइंदा कभी अल्लाह के नाम में माल खर्च करने से नहीं रुकूंगा, या आइंदा में चोरी नहीं करूंगा, शराब नहीं पीऊंगा, जिना नहीं करूंगा, पक्का इरादा करे। ये तीन दर्जे अगर है तो तौबा नसूह कहलाती है। अभी हमारी आंखें खुली हुई है, हमारा रजिस्टर जिसमें हमारे अमल लिखे जाते हैं खुला हुआ है, अभी हम तौबा कर लेंगे तो वो तौबा अल्लाह के यहां कबूल हो जाएगी। अल्लाह तो बड़े करीब है, इंसान पूरी जिंदगी अल्लाह की नाफरमानी करते हुए गुजार देता है, लेकिन आखिर वक्त में आकर के अल्लाह की बारगाह में आंसू बहा करके माफी मांगता है, अल्लाह ताला उसको माफ कर देते हैं। न सिर्फ ये माफ करते हैं बल्कि उसके जो गुनाह रजिस्टरों के अंदर लिखे हुए हैं उन सबको भी डिलीट कर देते हैं, उसकी फाइल एकदम साफ कर देते हैं, क्लियर कर देते हैं। आपने सुना होगा हजरत हमजा रजी अल्लाह तआला हुजूर के चचा है, हुजूर बहुत मोहब्बत करते हैं, लेकिन गज़वाए अहद ने उनको शहीद कर दिया गया था और एक शख्स था वहशी जिसने उनका कलेजा चाक कर लिया था, सीना चाक करके कलेजा निकाल कर खा लिया था। अल्लाह ने उसके दिल में ईमान की तौफीक दी, उसने हुजूर के पास पैगाम भेजा कि या रसूल अल्लाह अगर मैं ईमान लाना चाहूं तो क्या मेरा ईमान कबूल हो सकता है? आपको तो मालूम है कि मैं कितना बड़ा दुश्मन रहा हूं मुसलमानों का, और मैंने क्या क्या जुल्म किया मुसलमानों पर, और आप पर क्या आपके चचा को भी ऐसी तकलीफ मैंने पहुंचाई। हुजूर ने फरमाया कि कोई बात नहीं, आ जाओ, तुम्हारा ईमान कबूल हो जाएगा। अगर तुम सच्चे दिल से ईमान कबूल करना चाहते हो तो आ सकते हो। उन्होंने फिर दोबारा पैगाम भेजा के बता दीजिए कहीं ऐसा तो हुजूर ने कुछ आयतें उनको सुनाई, उनके पास भिजवाई कि उनको ये आयतें बतला दो कि अल्लाह तबारक व तआला शिर्क को तो माफ नहीं करेंगे लेकिन दूसरे गुनाहों को माफ कर देंगे। वो कहने लगे इसका मेरे लिए तो कुछ भी नहीं है, ये तो आम लोगों के लिए अल्लाह का ऐलान है, मेरे लिए क्या है? तो अल्लाह ने आयत नाज़िल फरमाई कुल या इबादी अल्लज़ीना असरफू अला अन्फुसिहिम ला तक़नतू मिन रहमतिल्लाह, ए मेरे वो बंदो जिन्होंने अपनी जानों पर जुल्म किया है अल्लाह की रहमत से मायूस मत हो। चुनाचे वो हुज़ूर की खिदमत में हाजिर हुए, ईमान ले आए, और ईमान कबूल करने की वजह से हुज़ूर का इरशाद है अलइस्लाम हुआ अदिमु मा काना कबला, ईमान कबूल करने की वजह से अल्लाह ताला ईमान से पहले के तमाम गुनाहों को मिटा देते हैं, उनके भी पिछले गुनाह माफ हो गए। लेकिन जब हुजूर के सामने आते थे हुजूर को याद आ जाता था कि इस आदमी ने मेरे चचा का कलेजा छुपाया था, तो हुजूर ने फरमाया है वैशी तुम मेरे सामने मत आया, तुम्हें देखकर मुझे अपने चचा की याद आ जाती है। तो अल्लाह से अगर इंसान तौबा करे अल्लाह फौरन तौबा कबूल करता है, पक्के सच्चे दिल से तौबा करने वाला होना चाहिए। हुजूर ने एक मरतबा लोगों को तौबा की तरकीब की कि तौबा किया करो, तो हजरत बिलाल रज़ी अल्लाह तआला ने इरादा किया कि आज रात को जब सब लोग अपने घरों को चले जाएंगे मैं तन्हाई में मस्जिद में हाजिर होकर के अल्लाह से तौबा करूंगा। चुनाचे सब लोग अपने घरों को चले गए तो हजरत बिलाल चुपके से मस्जिद नबवी में पहुंच गए। अभी थोड़ी देर गुजरी थी उन्हें महसूस हुआ कि दूसरा भी कोई है, इसलिए कि सहाबा की एक ख्वाहिश एक जज्बा एक शौक यह था कि हुजूर जो कुछ कह रहे हैं उस पर अमल किया जाए। हजरत बिलाल ने पूछा कि भाई कौन है? मालूम हुआ कि हजरत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह तआला है। अब पूछा कि क्यों आए हो तुम? ऐसे कि तुम किस लिए आए? जिसलिए तुम आए उसके लिए मैं आया। तो इन दोनों ने आपस में मशवरा किया।
किया कि ऐसा करते हैं कि बजाय इसके कि दोनों अलग अलग दुआ करें अल्लाह से, पहले मैं दुआ कर लेता हूं तुम आमीन कहना, फिर दुआ कर लेना मैं आमीन कहूंगा। चुनाचे पहले हजरत बिलाल ने दुआ करनी शुरू की और हजरत अबू ज़र आमीन कहते रहे। थोड़ी देर के बाद हजरत अबू ज़र का नंबर आया, हजरत अबू ज़र ने दुआ करनी शुरू की। दुआ करते करते कहने लगे कि ऐ अल्लाह जन्नत में हमें हुजूर का साथ अता फरमा देना। अब हजरत बिलाल अब तक तो आमीन कह रहे थे लेकिन अब आवाज नहीं निकली उनकी। हजरत अबू ज़र समझे कि शायद मैंने आहिस्ता से कहा उनको समझ में नहीं आया, इसे थोड़ी सी आवाज ऊंची करके फिर ये दुआ की, ऐ अल्लाह जन्नत में हुजूर का साथ अता फरमा देना। हजरत बिलाल की तरफ से फिर कोई जवाब नहीं, तो हजरत अबू ज़र ने तीसरी मरतबा कहा लेकिन फिर कोई जवाब नहीं। अब हजरत अबू ज़र को तशवीश हुई, उन्होंने देखा तो मालूम ये हुआ तो बेहोश पड़े हैं। अब हजरत अबू ज़र ने उनको उठाया तो हजरत बिलाल से पूछा कि क्या हुआ, क्यों बेहोश हो गए? कहने लगे तुम्हें पता भी है तुमने क्या दुआ कर ली? नहीं, हुजूर कहां हम कहां, हुजूर तो जन्नत के सबसे ऊंचे दर्जे के अंदर होंगे और हमारा मामला यह कि मालूम नहीं जन्नत में जाए ना जाए, और अगर जाएंगे तो हमारा तब दर्जा तो नीचा होगा। तुम मांग रहे हो कि हुजूर को साथ जन्नत में मिल जाए। अभी इन दोनों की गुफ्तगू हो ही रही थी कि हुजूर तशरीफ ले आए। कहने लगे भाई क्या बात है, मुझे तुमने बेचैन कर रखा, मुझे परेशान कर दिया तुमने। कहने लगे या रसूलल्लाह हम तो चुपके चुपके यहाँ दुआ कर रहे हैं, हमारी तो आवाज ही नहीं निकल रही, इतनी आवाज भी नहीं कि आपके हुजरे में आवाज जाए। कहने लगे बेशक चुपके चुपके बातें कर रहे हो लेकिन तुम्हारी आवाज जिसने सुनी है उसने मेरे पास पैगाम भेजा है कि जाओ इन दोनों के पास जाओ, इनकी दुआ पर आमीन कहो और इनसे कहो जो दुआ कर रहे हैं अल्लाह इनकी वो दुआ कबूल कर चुके हैं। ऐसी तरफ हो, ऐसी सोच हो तो अल्लाह ताला कबूल करते हैं। मांगने वाला चाहिए अल्लाह से, तो अल्लाह तो कह रहे उद्उनी मुझसे मांगो अस्तजीब लकुम, मैं तुम्हारी दुआ कबूल करूंगा। हमारा मसला यह कि मांगते नहीं है, हम दूसरों से तो कह देते हैं कि हमारे लिए दुआ कर देना लेकिन कभी अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाकर अपनी जरूरत नहीं मांगते। अल्लाह को तो अपना दोस्त बना लो, जैसे दुनिया वालों से अपनी परेशानी बतलाते हो कि मुझे ये परेशानी है, मुझे ये परेशानी है, मुझे ये परेशानी है। दुनिया वाले हमारी तुम्हारी ख्वाहिश को पूरा नहीं कर सकते, वही बात हम हाथ उठाकर के अल्लाह से कहेंगे कि अल्लाह मुझे ये परेशानी है इसे दूर कर दीजिए, अल्लाह मेरे ये मसला है इसे हल कर दीजिए। अल्लाह से मांग कर तो देखो, अल्लाह देने के लिए तैयार है, हम लेने को तैयार नहीं है। और अगर मांगना भी नहीं आता ना तो खाली हाथ उठाकर अल्लाह के सामने, अल्लाह तुम्हारे दिलों के हाल को जानता है, तुम्हारे दिलों के अंदर जो ख्वाहिशात है जो जज्बात है अल्लाह को मालूम है, तो खाली हाथ उठाकर अल्लाह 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 कहते रहो, अल्लाह तुम्हारी जब भी सुन लेगा, अल्लाह जब भी तुम्हारी दुआ कबूल कर लेगा। लेकिन हम मानते नहीं है अल्लाह से, मौका दिया अल्लाह ने जिंदगी में एक बार कि हम अल्लाह की तरफ लौट आए, ये जो हालात आ रहे हैं ना, ये परेशानियां हैं, ये इसीलिए है कि हम अल्लाह से दूर हो गए। आपने देखा कि जो बकरी चराने वाला होता है वो बहुत सारी बकरियों को एक साथ लेकर चलता है और उन बकरियों को मिलाकर चलाने के लिए वो अपने साथ डंडे भी रखता है, और अगर जंगल में कहीं उनको चराने के लिए ले जा रहा है तो साथ में कुत्ते भी लेकर जाता है। मकसद क्या होता है?
कि अगर कोई बकरी रेवड़ से अलग होना चाहेगी तो उसको पहले वो डंडे से मार करके रेवड़ में लाने की कोशिश करता है, और अगर फिर भी वो बकरी अलग होती है तो उसके पीछे कुत्ता लगा देता है, कुत्ता खींच करके उसको रेवड़ में ले आता है। हम आज अल्लाह से दूर हो गए, अल्लाह हमें करीब करने के लिए हम पर दुश्मनों को मुसल्लत कर रहे हैं, वो दुश्मन हमें कह रहे हैं कि चलो अल्लाह की तरफ लौट जाओ। ये हालात ऐसे नहीं आ रहे, ये परेशानी ऐसे ही नहीं है। अल्लाह हमें अपनी मेहरबानी की वजह से चाहते हैं कि हम अल्लाह से करीब हो जाए, अल्लाह से जुड़ जाए। ये परेशानी इसलिए नहीं कि हम मुसलमान है, माफ करना, हम सरकारी कागज में तो मुसलमान है लेकिन अल्लाह के रजिस्टर में हम मुसलमान नहीं है, हम ईमान वाले नहीं है। हमारा हाल तो है قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا اسلمنا ولما يدخل الايمان في قلوبكم। हुजूर के पास कुछ लोग जो नए नए मुसलमान हुए थे, उन्होंने आकर के कहा कि या रसूल अल्लाह हम ईमान ले आए। अल्लाह ने कहा कि इनसे कह दीजिए कि ईमान का दावा मत करो, सिर्फ इतना कह सकते हो कि हम मुसलमान हो गए। जबानी तौर पर हम दावे करते हैं कि हम मुसलमान हैं लेकिन ईमान अभी दिल के अंदर जमा नहीं है।